सऊदी अरब की मशहूर और मारूफ कंपनी के लिए हैवी ट्रक ड्राइवर्स हज़रात की फौरी ज़रूरत है। इस जॉब के लिए बेसिक सैलरी 1400 सऊदी रियाल है, प्लस 200 रियाल खाने का दिया जाएगा, प्लस ट्रिप भी दिया जाएगा। उम्मीदवार के पास सऊदी ओरिजिनल लाइसेंस वैलिड या एक्सपायर होना लाजमी है। ख्वाहिशमंद हज़रात अपनी सीवी को दिए गए ईमेल एड्रेस पर सेंड करें। सीवी सिलेक्शन की सूरत में उनको फ़ौरन राब्ता किया जाएगा।